जीज़ा मोहतरम वालदे की शान पर अगर बात की जाए तो माँ का दर्जा जो है वो बहुत ज़्यादा है और दूसरे नंबर पर वाल का मकाम आता है जहाँ पर वालदा की आजमत व शान है साथ ही वालद का मकाम और मरतबा है और हमें इस चीज़ पर तवज्जो रखनी चाहिए गौर करना चाहिए कि वालदा के साथ जितना हमारा प्यार है महाफिल में हर जगह पर जहाँ वालदा का जिक्र होता है साथ ही वालद का भी जिक्र होना चाहिए क्योंकि वालद का भी बहुत मरतबा और मकाम है ये क़ुरान मजीद का हमें दर्ज है मिशका शरीफ की हदीस है कि हुजूर पाक लगी सलातम ने एक दिन इर्शाद फरमाया कैमरे साहबा जब हज़रत आदम अला नदीन आ सलात सलाम को पैदा फरमाया गया तो उसके बाद अल्लाह अल्लाहत ने इर्शाद फरमाया कि ए आदम आओ तुझे तेरी औलाद दिखाता हूँ। उस वक़्त रूहें जो थीं अरश थी एक नूर की शक्ल में थी तो जब हज़रत आदम मौलानबीजी आल व सलाम को आपकी औलाद का दीदार करवाया गया जब दिखाई गई आपकी औलाद नूर था सारा तो एक नूर जो था वो बहुत चमक रहा था उसकी रोशनी बहुत ज़्यादा थी तो हज़रत आदमबी सलात ने अर्ज की कि अबारा ये जो नूर सबसे ज़्यादा चमक रहा है भला ये है कौन तो फिर जवाब आया कि ए आदम यह जो नूर चमक रहा है जिसकी खूबसूरती आपको नुमाया नज़र आ रही है ये आपका बेटा दाऊद है हज़रत दाऊद सलात वाम है तो फिर हज़रत आदम आदमबी सलात सलाम ने फरिश्तों से पूछा कि फरिश्तों ज़रा बताओ तो सही मेरे इस बेटे की उम्र कितना है तो फिर फरिश्तों ने बताया कि वजूर इसकी उम्र जो है साठ साल है साठ साल इनकी उम्र है हज़रत आदम सलाम ने हैरत ज़दा होकर ये जवाब दिया कि इतना हसीनो जमील मेरा बेटा है और उम्र बहुत थोड़ी है तो आप ऐसा करो कि मेरी उम्र में से चालीस साल निकाल के मेरे इस बेटे दाऊद की उम्र के अंदर दर्ज कर दो फिर हुक्म इलाही हुआ कि आदम जैसे कह रहा है वैसा करो इनकी उम्र में से चालीस साल निकाल के इनके बेटे की उम्र में दर्ज कर दो और लिख दो और मोहर लगा दो कि ये चालीस साल आदम ने अपने बेटे दाऊद को दिए तो जब चालीस साल आपके बेटे हज़रत दाऊद सलाम की उम्र मुबारक में शामिल कर दिए गए तो जब हज़रत आदमानबी जी सलातम का वक्त विशाल आया तो फरिश्ते आपको लेने आए और अर्ज़ की कि बाबा जी आपका टाइम हो गया आप हमारे तो साथ चले आपका टाइम पूरा हो गया तो हज़रत आदमानी जी ने सलाम आगे से फरमाने लगे मेरे तो अभी चालीस साल बाकी हैं मेरे अभी चालीस साल बाकी हैं तो फरिश्ते कहने लगे कि बाबा जी आपने तो वो चालीस साल अपने बेटे को दे दिए थे वो तो हमने तब ही लिख दिए थे वो तो अब आपके ख़त्म हो चुके वो तो अब आपके बेटे के नाम है, उसके हक में लिख दिए गए अब तो वो जिए गए चालीस साल तो ये हदीस मुबारक जो थी इससे हमें तर्स मिलता है इस बात का कि जहाँ पर माँ अपने बच्चे को प्यार और मोहब्बत करती है और ये सदक़े जाऊँ बारी जाऊँ ये लफ्ज माँ बोलती है और ये सुनने को मिलते हैं लेकिन इस हदीस से अगर हम समझें तो ये हदीस हमें बताती है कि वालिद की शफकत और मोहब्बत का आलम यह है अगर हमारे वालिद का बस चलता ना तो वो अपनी उम्र भी काट कर हमको दे देता वो अपनी उम्र भी काट कर अपने बच्चों के नाम लिख देता है का ये मकाम और मरतबा है तो वालिद साहब के साथ ज्यादी और उनका ज़िक्र उनकी शान मरतबा और मकाम में डंडी नहीं मारने चाहिए जहाँ बर्बाद का मकाम है जहाँ उनका मरतबा है उसी हवाला से उसी हवाला से उनका ज़िक्र होना चाहिए और आज की हमारी जो नौजवान नस्ल है ये बाप से इतना बेजार हो चुकी है कि वो समझती है कि हमारा दुश्मनी हमारा बाप है और ये कहते हैं कि हमारे बाप ने हमारे लिए किया ही क्या है भाई जितना हमारे बाप ने हमारे लिए किया ना और किसी ने नहीं किया हमारे बाप जून की तपती धूप में सड़कों पर सड़ता रहा अपना जिसम जलाता रहा किसके लिए हमारे लिए और ये जाविया और इस तरह का मोहब्बत और प्यार और कहीं से नहीं मिलता दुनिया में एक वाद हस्ती है बाप की कि जो सारा दिन कमाता है लेकिन अपनी ले नहीं अपनी औलाद के लिए और फिर जब घर कमा के आता है तो बरमला ये ऐलान करके कह रहा होता है कि बेटा ये सब कुछ तेरा ही तो है मेरा तो कुछ है ही नहीं ये वाद बाप की ऐसी हस्ती है जो सारा दिन कमाती है लेकिन अपनी ले नहीं अपने बच्चों के लिए तो वो किस लिए कर रखे गए वो मोहब्बत है उनकी शफ़क़त है हमारे ऊपर तो वालिद का जो मकाम और मर्तबा है उसको भी समझना चाहिए उनकी इज़्ज़त करनी चाहिए हमारे वाले साहब हमारे लिए बहुत कुछ करते हैं ये सारा सारा दिन त्याड़ी करना धूप में चलना बारिश आ रही है तो हमारा बाप तो नहीं रुकता वो तो जा रहा है क्यों उसको पता है कि अगर मैं नहीं जाऊंगा कमाने तो मेरे बच्चे भूखे मर जाएंगे तो बाप का बहुत बड़ा मकाम है भाई बाप बहुत बड़ा मर्तबा रखता है हमारी जिंदगी में तो उनके साथ मोहब्बत करनी चाहिए इनकी बात फैलाना सदक़ जारिया है सवाब की नीयत से वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए